करें। इसके बाद सबसे अच्छी रसोई चिमनी है ग्लेन किचन चिमनी 6071 EX 60 सेंटीमीटर बफल फिल्टर 1000 मीटर क्यूब प्रति घंटा। यह एक शानदार चिमनी है जो आपके किचन के अंदरूनी हिस्सों में फिट होती है। ग्लेन में आपके किचन के अंदरूनी हिस्से को साफ करने के लिए विभिन्न प्रकार के किचन चिमनी लगे हुए हैं। ग्लेन भारत में स्थित एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है। ग्लेन एक ऐसी कंपनी है जो उत्कृष्ट किचन चिमनी का निर्माण करती है। ग्लेन 2 दशक पुरानी कंपनी है जो एक चैनल है जो भारत के घरों में रसोई की सूरत बदलने के लिए उपयोग किया जाता है। यह भारत में सर्वश्रेष्ठ रसोई चिमनी में से एक है। इसकी उत्कृष्ट उपयोगिता और डिजाइन के कारण इस रसोई चिमनी का डिजाइन इसे हर इंटीरियर में फिट करने के लिए संभव बनाता है। इसमें एक काले रंग के शरीर में घुमावदार ग्लास है जो चिकना है। एक काले रंग की बॉडी में ग्लास डिजाइन जो आपके किचन को एक सुंदर लुक देता है। यह बेस्ट किचन चिमनी को स्टेनलेस स्टील के बफल फिल्टर से सुसज्जित किया गया है जो गतिशील एयर फ्लो लाता है। यह स्टेनलेस स्टील को साफ करना आसान है और आवश्यकताओं को प्रभावी ढंग से काम करता है। इस रसोई चिमनी में एक अद्वितीय एयर फ्लो है जो एयर फ्लो और तेल के कचरे को सुनिश्चित करता है ताकि इसे साफ करना आसान हो। इस बेस्ट किचन चिमनी में एक LED लाइट भी है जो आपको अपने किचन लाइट को चालू किए बिना भी अपने खाद्य पदार्थों को पकाने में सक्षम बनाती है। यह LED लाइट आपके खाना पकाने के क्षेत्र को रोशन करती है और इस तरह से आपको इसे बेहतर बनाने में मदद करती है। इस रसोई चिमनी में नियंत्रण बटन होते हैं जो आसानी से 3 गति और हॉब लाइट का चयन करने में आपकी सहायता करते हैं। बेस्ट किचन चिमनी में पावर ऑन इंडिकेटर लाइट भी होती है। इस रसोई की चिमनी में 1000 मीटर क्यूब प्रति घंटा की सक्शन है जो आपको कुछ ही समय में सभी झंझट और धुएं से दूर करने में मदद करती है। इस रसोई चिमनी में एक कॉपर इटालियन मोटर है जिसका शीर्ष जो कि थर्मल अधिभार संरक्षण के साथ है अत्यधिक गर्मी होने पर रसोई की चिमनी को स्वचालित रूप से बंद कर देता है। भारत में अंतरराष्ट्रीय विनिर्माण संयंत्रों के साथ ग्लेन के शोध से पहले ग्लेन भारत में चिमनी का एक बड़ा निर्माता था। ग्लेन भारत में महिलाओं की जरूरतों को जानती है। ग्लेन के पास भारतीय बाजार में अन्य उत्कृष्ट चिमनी है। हर 15 दिनों में फिल्टर को साफ करें और ग्लेन सबसे अच्छा रसोई ब्रांड है। अब हम इस उत्पाद के फायदों को देखेंगे। साफ करने के लिए आसान, नेतृत्व में प्रकाश, सभी रसोई की अंदरूनी में फिट बैठता है। कीमत जांचने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स की जांच करें।